hot. Now put the kurkure in the तेल. जब ये कुरकुरे थोड़े थोड़े से ब्राउन होने लगे, जब आप इन्हें बाहर निकाल दें। इस पैकेट में 2 तरह के मसाले आते हैं। अपने स्वाद के अनुसार वो मसाले डाल दें और उसके बाद मिक्स कर दें। अब अपने स्वाद के अनुसार आप और मसाले भी डाल सकते हैं, जैसे मैगी मसाला। देखिए ये मसाला डाल के कैसा हो जाता है। अब मैं बना रही हूँ भेलपुरी। So let's take 1 onion and 1 tomato and let's chop it. अब हम इसमें प्याज और टमाटर डाल रहे हैं। अब हम इसे मिक्स कर देंगे। अब आप अपने स्वाद के अनुसार कोई भी भुजिया डाल सकते हैं। अब फिर से इसे मिक्स कर देंगे। देखिए आधा नींबू लेना है और इसमें निचोड़ देना है। आप अपने स्वाद के अनुसार ज्यादा नींबू भी डाल सकते हैं। अब इसे मिक्स कर देंगे। अगर आपको धनिया पसंद है तो आप धनिया भी डाल सकते हैं। देखिए हमारी कुरकुरे भेलपुरी तैयार हो गई है। थैंक यू।